गुड आफ्टरनून, आई एम अनिल अग्रवाल, फॉर्मर चीफ मैनेजर पंजाब नेशनल बैंक. सो देर आर लॉट ऑफ क्वेरीज ऑन IBPS RRB नोटिफिकेशन. वी आर कवरिंग दिस आस्पेक्ट वन बाय वन सो दैट यू हैव मोर क्लैरिटी एंड फिल योर फॉर्म अकॉर्डिंगली. आई हैव एडवाइज यू टू वेट फॉर एटलीस्ट वन वीक सो दैट वी कैन टैकल मोस्ट ऑफ द इशूज एसोसिएटेड विद दिस एग्जाम. And once all the aspects are clear to you, you can apply. Now, one question which is frequently raised is about can we apply from other states? And if we apply from other states, what are the implications? As far as Karnataka and Kerala candidate, I have already posted a video. You can watch that. For final year students also, I have already posted a video. You can watch that. Now, first of all, let's understand how regional banks are different than nationalized banks or state bank. Regional rural banks are confined to one state. So usually they are state-specific bank or certain district-specific banks. So once you join that bank, you have to serve in that very state for entire life. There is no interstate transfers. And there is no interstate movement of staff because that is only bank confined to that state. So if you are applying from your own state, getting comfortable posting, it is always advisable. But by chance, you are posted in another state and your posting is not comfortable, you repent throughout your career. So first thing, whenever you are applying for such jobs, this should be kept in mind whether I can pull on in that state for life or not. If you feel you can adjust yourself to a particular state, you can pick that state. Picking the state should not be based on number of vacancies. Picking of state should be your suitability and adjustment to the state for a longer period of time. Because I have observed certain people, they got selected in a far-flung state. Out of excitement, they apply, they are selected, they join. After joining, within 2-3 months, they find it is very difficult for them to serve in that state. Then they think of resigning. So entire efforts goes waste. Had they thought properly, applied from another state where they can adjust, they have scored higher than that cutoff. But out of excitement, they prefer the states where lower cutoff is there. Never make decision based on that. My advice is, you should base your decision on your long-term sustainability in that state. But yes, everyone can apply from any state. There is no bar in that. Second question raised is whether our center will be our city or we have to travel to that state. Since this is regional rural banks, so the examination, although is being conducted by IBPS, but this is a state specific subject. And that's why the centers for that particular RRB is only confined to state. Some people may try to confuse you why they are not keeping the center in your city. It is not possible. There are certain things where there are some basic assumption. IBPS conducting the exam does not mean that the pattern will be similar for every exam. Once it is regional rural bank, it is meant for local people only. And if you, the people, those are outsiders, they have to take the discomfort. Because the purpose of regional rural bank is to attract people from within the states. That is their prime objective. So that's why they are not welcoming the candidate from other states. This is that for they have been made for. The regional rural banks were made for to give banking services to local people and to give employment to local people. That was the original objective. And earlier in recruitment, this was considered also. Now, one of the question is whether in interview,
It acts as a negative or positive. There are some rumors. It is dependent on the board. If board members are not comfortable with outside candidates, naturally they will give less marks. If they are comfortable with outside candidates, they will give more marks. So there cannot be a common strategy or a common postulate on which we can say whether they will give high marks or low marks. Yes, every regional bank would like to recruit more and more local people because they know they will sustain with the bank. The people, those are coming from other stations, may not carry out their job for long with that bank. So, how they figure out this, whether they give preference or disadvantage to outsider candidate, it is not postulated anywhere. But yes, at the back of mind of the interview board, a suitability of candidate to the post always remains. For the board, a local candidate is always more suitable than non-local candidate. It does not mean that they will not take the non-local candidate if he is meritorious. But yes, local factors do play a role in RRB selections. We cannot rule out that. अब यही बातें हम हिंदी में करेंगे. IBPS RRB के notification के आने के बाद काफी questions आपके आ रहे हैं और धीरे धीरे इन सब questions पर हम विचार कर रहे हैं. दो videos हमने पहले डाली थी कर्नाटका केरला candidates के लिए और final year candidates के लिए. उन videos को आप देख सकते हैं. थर्ड वीडियो आज हम कवर कर रहे हैं जो मोस्ट क्वेश्चन है कि क्या हम अदर स्टेट से अप्लाई कर सकते हैं. आंसर है यस. कोई भी कैंडिडेट किसी भी स्टेट से अप्लाई कर सकता है. पर हमें पहली चीज समझनी है कि आरआरबी दूसरे बैंकों से भिन्न है. आरआरबी का निर्माण किया गया था लोकल लेवल के ऊपर रूरल एरियाज को हेल्प करने के लिए और लोकल लोगों को एम्प्लॉयमेंट देने के लिए. दैट वॉज द प्राइम ऑब्जेक्टिव. तो जो रीजनल रूरल बैंक्स होते हैं उनकी जो पोस्ट होती है, जो उनकी पोस्टिंग होती है, वो रूरल एरियाज में होती है. तो जब आप अप्लाई करते हैं किसी स्टेट के अंदर तो आपको ये जरूर ध्यान रखना चाहिए क्या वहाँ पर आप नौकरी कर पाएंगे, क्या वहाँ पर आप सस्टेनेबल रह पाएंगे. इस फैक्टर को हमेशा प्ले करना चाहिए. काफ़ी लोग कट ऑफ देख के अप्लाई करते हैं, बाद में रिपेंट करते हैं. कितने ही कैंडिडेट ऐसे हैं जिनके मुझे फ़ोन आते हैं कि सर ऐसे ऐसे मैंने वो स्टेट अप्लाई कर दिया था, अब मैंने वहाँ पे आरआरबी ज्वाइन कर लिया, मेरा मन नहीं लग रहा, क्या मैं रिजाइन कर दूँ. और जब हम पहले बताते हैं कि ऐसे स्टेट मत अप्लाई करो जहाँ आपका मन नहीं लगेगा, आप मानते नहीं हो. क्योंकि जॉब लेना ही एक प्राइम ऑब्जेक्टिव नहीं होना चाहिए कभी अप्लाई करते समय. क्या आप उस जॉब को वहाँ निभा पाओगे, क्योंकि ये रूरल बैंक्स हैं, रूरल एरियाज में आपने रहना है. तो आप अपने स्टेट के अलावा दूसरे रूरल एरियाज में कितना अपने आप को कंफर्टेबल कर पाओगे, ये आपको सोचना है. इसलिए जब भी आप अप्लाई करते हैं अपनी सूटेबिलिटी, अपनी फूड हैबिट्स, कहाँ पर आप एडजस्ट हो पाएंगे, इन सब चीज़ों को जरूर ध्यान में रखें, ना कि नंबर ऑफ वैकेंसीज और कट ऑफ को. क्योंकि सिलेक्शन के बाद वहाँ पर रहना वो ज़्यादा जरूरी है. ये ना सारा प्रोसेस आप कर ले और बाद में आपका मन ना लगे वहाँ. तो मेरे विचार में आपको ये ध्यान रखना चाहिए. दूसरा है क्या सेंटर हमारा अपना शहर हो सकता है या वही स्टेट होगा. देखो रीजनल रूरल बैंक्स जो हैं लोकलाइज्ड बैंक्स हैं. IBPS उनका एग्ज़ाम जरूर ले रहा है पर वो उनके बिहाफ पे ले रहा है, तो उनके सेंटर वहीं होंगे जिस स्टेट के वो बैंक है. कई लोग उसके अंदर जबरदस्ती कहानियां मारते हैं कि यहाँ होना चाहिए, वहाँ होना चाहिए. वो ठीक है, हमें डिमांड करने में हमारा कुछ नहीं जाता, पर हमें कंसेप्ट को भी समझना चाहिए. जो रीजनल रूरल बैंक है यदि अपना खुद कराता एग्ज़ाम तब भी तो वो अपने स्टेट में ही सेंटर रखता, ठीक है. तो इसलिए रीजनल रूरल बैंक्स का कंसंट्रेशन ही ये होता है कि उनके पास अधिक से अधिक अपने स्टेट के कैंडिडेट ही आए, इसलिए वो सेंटर्स अपने स्टेट के ही रखते हैं. तो यदि आप दूसरे स्टेट में अप्लाई कर रहे हैं तो आपको उस स्टेट तक जाना पड़ेगा एग्जाम देने के लिए. तीसरा क्वेश्चन ये है कि ऐसा सुनने में आया है कि इंटरव्यू के अंदर नॉन स्टेट कैंडिडेट्स को वो अच्छे नंबर नहीं देते.
ऐसा कोई क्राइटेरिया नहीं है, ऐसी कोई गाइडलाइंस भी नहीं है, पर एक बात तो पक्की है कि जो भी रीजनल रूरल बैंक का बोर्ड होगा वो सुटेबिलिटी ऑफ कैंडिडेट देखेगा, उसके लिए कौन सा कैंडिडेट सुटेबल है, कौन सा कैंडिडेट ऐसा है जो लंबे पीरियड तक उस बैंक में नौकरी करेगा। जायज सी बात है कि लोकल उस स्टेट का व्यक्ति, क्योंकि जो भी दूसरे स्टेट का व्यक्ति कहीं अप्लाई करता है उसमें हमेशा अर्ज होती है उस बैंक को छोड़ने की, दूसरे स्टेट अपने स्टेट में वापस जाने की। तो इसलिए ये फैक्टर काफ़ी हद तक बोर्ड के दिमाग के अंदर रहता है कि ये कैंडिडेट यहाँ रुकेगा कि नहीं रुकेगा, क्योंकि जब वो प्रोसेस कर रहे हैं तो उनको वो कैंडिडेट्स चाहिए जो लंबे टाइम तक उस बैंक के साथ जुड़े रहेंगे। ठीक है, तो ये मैं नहीं कह सकता कि नेगेटिव मार्क्स देते हैं या नहीं देते हैं, पर यस ये एक फैक्टर बोर्ड के दिमाग में आ सकता है, इसको हम रूल आउट नहीं कर सकते। पर रिटर्न में कोई ऐसे नॉर्म्स नहीं है कि अगर नॉन स्टेट कैंडिडेट है उसको अच्छे नंबर नहीं देने, ऐसा कुछ है नहीं है। पर यदि कोई भी व्यक्ति जो सिलेक्शन कमेटी में है उसने ओवरऑल प्रोफाइल कैंडिडेट का देख के नंबर देने हैं, कौन सा कैंडिडेट उनको सूट करता है, जो वहाँ की भाषा जानता हो, जो वहाँ में आराम से एडजस्ट हो सके, जो वहाँ के एनवायरनमेंट में काम कर सके, तो ये सारे फैक्टर तो प्ले करने हैं। तो इसलिए जो अगर आपके स्टेट में वैकेंसी नहीं है तो हमें वो स्टेट चुनना चाहिए जहाँ पर आप आसानी से एडजस्ट कर सकते हैं, नहीं तो हमें अपना सारा फोकस IBPS PO और IBPS क्लर्क, SBI PO और SBI क्लर्क पे लगाना चाहिए जहां कभी ना कभी आपको अपने स्टेट में नौकरी करने का मौका है। बाकी आपकी चॉइस है। कई लोग कहते हैं कि सर हम तो कहीं भी एडजस्ट कर लेते हैं, हमारे स्टेट में कोई ऐसी बात नहीं है कि हमें अपने स्टेट में ही रहना, तो ये आपकी चॉइस है, क्योंकि आपने प्रश्न पूछा है इसलिए मैंने आपको बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर दिया है कि जब भी आप सिलेक्शन करें लॉन्ग टर्म सस्टेनेबिलिटी के हिसाब से करें, लोगों की उल्टी सीधी बताई हुई बातें कि यहाँ कट ऑफ ज़्यादा है, यहाँ कट ऑफ कम है, यहाँ अप्लाई कर लो, वहाँ अप्लाई कर लो, मैंने देखा है लोग उस समय आ जाते हैं बातों में, नौकरी मिलने के बाद परेशान होते हैं। हमेशा अप्लाई करते समय हमें इन बातों का ध्यान रखना चाहिए कि क्या मैं उस स्टेट में नौकरी कर सकता हूँ कि नहीं कर सकता। ठीक है, बाकी सेंटर आपके स्टेट में नहीं होगा, अगर आप दूसरे स्टेट में अप्लाई कर रहे हैं आपको दूसरे स्टेट में जाना पड़ेगा, चाहे कोविड सिचुएशन है चाहे नॉन कोविड सिचुएशन है, आपको उन सेंटर्स पे जाना पड़ेगा, क्योंकि ये रीजनल रूरल बैंक के बिहाफ पे किया हुआ एग्जाम है। तो IBPS को वही गाइडलाइंस फॉलो करनी है जो मेंबर बैंक्स उसके बता रहे हैं, क्योंकि जो भी आपका खर्चा होता है वह मेंबर बैंक्स को बियर करना है। कई लोगों को ये गलत फहमी होती है कि जो फीस आ रही है उससे कोई बोर्ड कमाई कर रहा है, हर बार बोर्ड को जो टोटल एक्सपेंसेस होते हैं एग्जाम कंडक्ट कराने के वो ज़्यादा होते हैं देन जो फीस से पैसा आता है, और जो डिफरेंस अमाउंट है वो मेंबर बैंक्स को पे करना पड़ता है। ठीक है, तो नेचुरल है कि जो मेंबर बैंक्स क्या कहना चाहते हैं, उनकी क्या रिक्वायरमेंट्स है, वो बोर्ड को ध्यान में रखनी पड़ती है। गॉड ब्लेस यू ऑल।